ये लड़की सोने का बिस्किट इस तरबूज में रख देती है और सबको कहती है तो चलो बच्चों, जो भी इस तरबूज में से सोने का बिस्किट ढूंढेगा उनको ये फ्री में मिल जाएगा। तो पहले ये लड़का ट्राई करता है तो इस तरबूज में कुछ नहीं निकलता और फिर एक लड़की ट्राई करती है, उसे तरबूज में से एक चिट्ठी मिलती है, उसमें लिखा है ढेर सारा खाना। तो ये लड़की बहुत खुश हो जाती है और वो सारा खाना ले लेती है और लास्ट में ये दूसरी लड़की ट्राई करती है। लेकिन दोस्तों, इस तरबूज में से इस लड़की को सोने का बिस्किट मिल गया। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों, जब ये लड़की सोने बिस्किट मिल गया तो फिर जल्दी से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो।